मे बी आई एम नॉट परफेक्ट बट आई एम ट्राइंग माई बेस्ट। तो मेरे हाथ लग गया था ये आलू, और मैंने अब इसमें गलती क्या क्या की है ये जरूर बताना। तो चलिए, यहाँ पे मैंने आलू को स्लाइस में पतले पतले कट कर लिया था, और मेरे पास कटर नहीं था। तो ये देखिए, अब इसको मुझे बनाना था स्पाइरल पोटैटो। इसके लिए मैंने लिया था कॉर्नफ्लावर की स्लरी, और उसमें इस तरीके से इसको अरेंज करने के बाद अच्छे से कोट करके गर्मा गर्म तेल में मैंने इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लिया। तो अब बताइए, आपको सीजनिंग के लिए आपको जो यूज़ करना है करिए, और मैंने यहाँ पे जो गलती की है वो कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। थैंक यू, बाय बाय।